नमस्कार यू ट्वेंटी फोर न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचं सा पुन्हा एकदा स्वागत आपण पाहतो की एक पातों के चांगला शिक्षक आपलं भविष्य बदलू शकतो किंवा आपली लाईफ चेंज करू शकतो गुड टीचर कॅन चेंज युअर लाईफ असं आपण म्हणतो तर आज या ठिकाणी सन अकॅडमी आणि माजी नगरसेवक शेख मुदस्र अहमद इसाक यांच्या वतीने या ठिकाणी आज कार्यक्रमाचं आयोजन करण्यात आलं होतं ज्यामध्ये जे रिटायर्ड शिक्षक आहेत जे माजी शिक्षक आहेत त्यांचा सत्कार येणाऱ्या भविष्यतील पिढीच्या हस्ते करण्यात आलं आपण म्हणतो की जे विद्यार्थी आहेत ते भारताचं भविष्य आहे आणि त्याला आज खरोखर प्रेरणा देण्याचं काम माजी नगरसेवक शेख मुदस्र अहमद इसाख आणि सन अकॅडमी यांनी केलं आपल्यासोबत मोहम्मद कादिर सर है जे कि एक मजी शिक्षक है सर का संगा आज जो कार्यक्रम यहाँ पार पड़ा का आज आज यहाँ पर मुकुंदनगर के तालीम याफ्ता तबके के, के नौजवानों ने मिलकर यह एकेडमी की बुनियाद रखी ये बहुत ही हमारे लिए खुशी की बात है कि मुकुंदनगर जैसे आबादी के बस्ती में हमारे यहाँ पर हमारे समाज में ऐसे बड़े बड़े तालीम याफ्तर लोग हैं और जिनको इसका एहसास है कि एजुकेशन के लिए हमने कुछ करना चाहिए इसी बुनियादी उसूल की बिना पर इन्होंने यहाँ पर सना एकेडमी और खसूस हमारे इस इलाके के कॉर्पोरेटर मुदसर साहब और दीगर हमारे अहबाब हैं ये बड़े तालीमी याफ्ता लोग हैं इन्होंने इनकी एजुकेशन की कदर कीमत को जानते हुए सबक टीचरों को यहाँ कर बुला कर उनका एजाज़ किया आज उन्होंने हमारा एजाज किया मुस्तबिल में अल्लाह ताला उनका एजाज भी करेंगे बड़ी मस्जिद स्टडी सेंटर हमने इसलिए कायम किया है कि मुकुनगर के अंदर ऐसे तालीम हासिल करने वाले बहुत सारे होशार बच्चे और जहन बच्चे हैं मगर उनके मकान में रहने का बैठने का स्टडी करने का इंतज़ाम नहीं है एक एजुकेशन का एक माहौल वहाँ तैयार होने होना उस हॉल के अंदर एक तालीमी माहौल तैयार करने के लिए हमने अला तालीम हासिल करने के लिए जैसे कि यू पी एस सी नेट है और दीगर जो हुकूमत ने बड़े अहदे के नए एग्जामिनेशन कायम किए हैं उसमें हमारे बच्चे आगे बढ़ रहे हैं ये इसकी बात का फख्र है आप लोगों को ताजुब होगा कि मुकुनगर नगर में एक फैमिली ऐसी है जिनके यहाँ पर तीन ऑफिसर लाइन के लोग हैं ऑफिसर नहीं बल्कि कलेक्टर की पोस्ट के ऊपर फायज है पाँच पांच छ शहर के वो जिम्मेदार हैं लातूर में है उधर है एक ही फैमिली के आज परसों के रोज में हम देखा हमारे स्टडी सेंटर में दो बच्चे ऐसे आए जो आला तालीम हासिल किए हुए और बरसरे रोजगार है गवर्नमेंट अपॉइंटेड है गवर्नमेंट के उहदों पर यह बहुत बड़ी बात है हमारे लिए मगर स्टडी सेंटर के अंदर लोगों ने आना चाहिए वहां पर सारे बातें और ये मुफ्त में इंतजाम किया हुआ है इंतजाम विश्वास के स्टडी सेंटर के अंदर के बड़ी मस्जिद जो है ये दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम को भी अहमियत देती है बगैर दुनियावी तालीम के हमारे हमारी जिंदगी बसर नहीं हो सकती तालीम दीनी भी तालीम होना मगर दुनियावी तालीम का भी होना और आज के दौर में तो बगैर एजुकेशन के कुछ है ही नहीं इसी वास्ते ये स्टडी सेंटर कायम किया सुबह सात बजे से लेकर ग्यारह बजे तक हमने उसका वक्त रखा है और फ्री में रखा है दसवीं बारहवीं के बच्चे भी वहां का आ सकते हैं और आला तालीम हायर एजुकेशन है जैसे एमपीएससी यूपीएससी जो भी है अभी बहुत से कोर्सेज गवर्नमेंट ने निकाली है नए नए एजुकेशन के मैदान के अंदर इस टेक्नोलॉजी के दौर में एजुकेशन की बहुत अहमियत है और ये जो नौजवान तबका है एजुकेशन के लिए कोशिश कर रहा है आज इन्होंने हमारे बड़ी स्टडी सेंटर को देखकर कर इन्हों को खुशी हुई इसी ए त्योहार से इन्होंने सना एकेडमी भी कायम किया इसी सना एकेडमी में से ये नाहौ और नार बच्चे एजुकेशन हासिल करके हमारे कौम के और मिलत के होनहार बच्चे बनेंगे जिसका हमको फख्र हासिल होगा हम सब इन बच्चों के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनको अच्छे से अच्छा इंसान बनाए आला तालीम हासिल करे और हुकूमत के जितने भी बड़े बड़े अहदे हैं इनके ऊपर ये फायज रहे ये हमारे लिए इन शाह मुस्तकबिल में, में होंगे हम लोगों को खास कर हम सबक टीचर है बुला कर हमको योम के मौके पर हमको एजाज, हमारा एजाज किया हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं जिन लोगों ने हमारा एजाज किया मुस्तबिल में भी कौम और मिलत उनका एजाज करेंगी इस एतबार से वो भी काम के लिए कोशा रहे एजुकेशन मैदान में ये हमारे जो नौजवान है औचित साधु नामी म्हणजे शेख मुजफ्फर अहमद इसाक मित्र मंडळ व सन अकॅडमी सर यांच्या संयुक्त विद्यमाने जे आपल्या परिसरातील रिटायर्ड टीचर आहे त्यांचा एक सत्काराचा कार्यक्रम या देशाचे भावी भविष्य यांच्या हस्ते ठेवण्यात आला होता आणि हे जे शिक्षक लोक या कार्यक्रमाला उपस्थित झाले व त्यांनी जो त्यांचा सत्कार स्वीकारला ते त्यांचे मी आभारी आहे सन अकॅडमीचे मुख्य शिक्षक जे आहेत ओबेद सर आपल्या सोबत आहेत ओबेद जे काय माहिती द्याल आज जे या ठिकाणी रिटायर्ड शिक्षकांचा सन्मान करण्यात आला त्याचबरोबर आपल्या सन अकॅडमीच्या वतीने मुलांना मार्गदर्शन देखील करण्यात आलं काय सांगाल जी फिफ्थ सप्टेंबर जो टीचर्स डे मनाया जाता है उसमें हमने एक थोड़ा सा एक अलग तरीके से मनाने की कोशिश की हर स्कूल में टीचर्स डे मनाया ही जाता है लेकिन जो टीचर्स जो रिटायर्ड हो चुके हैं कई सालों से उनका एजुकेशन या स्कूल से अभी थोड़ा सा रिलेशन टूट गया है तो उनको हमने बुलाकर और हमारे जो बच्चे हैं जो स्टूडेंट्स हैं तो उनके हमने कोशिश की है कि उन बच्चों को जो एक ओल्ड जनरेशन वाले जो टीचर्स है जो जिनसे हमने सीखा तो ये बच्चे भी उनसे कुछ ना कुछ सीख सके हमारी ये कोशिश थी जो कि हर टीचर ने जो भी यहाँ पर हमने फेलिसिटेट किया जो भी टीचर्स आए थे हमारे जो गेस्ट थे हर किसी ने बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई बच्चों को और बच्चों ने बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें सीखी उनसे और एक मेन जो है अखलाक कैरेक्टर के बारे में हमें सीखने मिला बच्चों को एजुकेशन तो है ही है साथ में जो अच्छे अखलाक के साथ बच्चे एजुकेशन हासिल करेंगे और आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली हमारी जो आने वाली जनरेशन है ये काबिल भी होंगी स्किलफुल भी होगी एंड दे विल बी ऑफ गुड मैनर्स गुड एटिकेट्स एंड डेफिनेटली दैट विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर द सोसायटी थैंक यू सगळ्यात पहिले तर मी धन्यवाद देते की एका आगळ्या वेगळ्या पद्धतीने हा सोहळा यांनी साजरा केला कारण शिक्षक दिन हा जे शिक्षक आहेत सध्या शिकवत आहेत त्यांच्यासाठी तर घडव त्यांच्यासाठी तर सेलिब्रेट होतोच परंतु जे माजी शिक्षक आहेत ते खरोखरच या आनंदापासून काही वर्ष वंचित झालेले असले तरी आज त्यांना हा आनंद तुम्ही पुन्हा मिळवून दिला आणि हे सुद्धा सांगीन की सन अकॅडमीला माझ्या खूप खूप शुभे शुभेच्छा आणि विद्यार्थ्यांना माझ्याकडनं काही गायडन्स हवं असेल तर कोणत्याही लँग्वेजसाठी इंग्लिश हिंदी मराठी मी एक लँग्वेज टीचर आहे तर जरूर मी त्यांना मार्गदर्शन करिन धन्यवाद माजी मुख्य दिपिका अमीना सय्यद आपल्या सोबत आहेत काय माहिती द्याल कसं वाटतंय आज जिंदगी नाम है कांटों का सफर का लेकिन राह में फूल बिछाते हैं हमारे उस्ताद तुमको तहसीब और तमद्दुन का सबक देते हैं हमको इंसान बनाते हैं हमारे उस्ताद दस्ते ए मासूम को लहू कलम देता है नौ निहालों को कंदीले हरम देता है बाढ़ता फिरता है रोशनी वो सूरज की तरह डूबता है तो सितारों को जन्म देता है तुमने सवारा गुलों को शगुफों को खार को तुमने हयात बख्शी है फसलें बहार को उस्ताद की अजमत को तराजू में न तोलो उस्ताद तो हर दौर में अनमोल रहा है आपण या ठिकाणी पाहतोय की माझी नगरसेवक शेख मुदस्र अहमद इसाक मित्र मंडळ आणि सन अकॅडमी यांच्या वतीने आज मुकुंदनगर भागामध्ये मा जे माजी शिक्षक आहेत रिटायर्ड शिक्षक आहेत त्यांचा सत्कार समारंभ आयोजित करण्यात आला होता जे येणारी नवीन पिढी आहे त्यांच्या हस्ते माझी शिक्षकांचा सत्कार आज या ठिकाणी करण्यात आला त्याचबरोबर बडी मस्जिद येथे जे स्टडी सेंटर आहे इथे जास्तीत जास्त विद्यार्थ्यांनी येऊन त्या ठिकाणी अभ्यास करावा जे विविध स्पर्धा परीक्षा असतात एमपीएससी असेल युपीएससी असेल जे डबल असेल नीट असेल या सर्व जे परीक्षा असतात त्याचं जे अभ्यासक्रमासाठी लागणारी जी पुस्तकं आहेत ती मोफत उपलब्ध करून बडी मस्जिद या ठिकाणी देण्यात आलेली आहे अशी माहिती कादिर सरांनी यावेळी दिलेली आहे